आहे ठाणे जिल्ह्यात असलेल्या मुरबाड शहरातून मुरबाडमध्ये अयोध्या नगरीचे आचार्यजी महाराज यांच्या मुरबाड मुरबाड नगरीत आगमन होताच संपूर्ण शहरातून रथामध्ये महाराज बसून त्यांची भव्य मिरवणूक सोहळा काढण्यात आला त्यानंतर भव्य मिरवणुकीचा रथ हा माऊली गार्डन हॉलच्या प्रांगणात येऊन येथे अयोध्याचे जगदगुरु महाराज उतरून सदर महाराज हे व्यासपीठाकडे गेले व व्यासपीठावर बसल्यानंतर तसेच उपस्थित संयुक्त तत्वधान संत समितीच्या मुरबाडकरांच्या वतीने सन्मान करण्यात आला तसेच सर्व सांप्रदायिक भक्तगण यांनी मोठ्या प्रमाणात कार्यक्रमाला उपस्थिती दर्शवली या संत व्यासपीठावरून जागतिक जीवन गौरव पुरस्कार अयोध्येचे जगदगुरु परमंस आचार्यजी महाराज तसेच काशी परिषद प्रभारी विश्वगुरु सन्मानित हब नामदेव महाराज हरड यांच्या हस्ते ज्या ज्या मान्यवरांनी समाजात चांगले काम केले आहे त्यांच्या कामाची पोचपावती म्हणून त्यांना शुक्रवारी मौली गार्डन सभागृहाच्या हॉलमध्ये उपस्थित मठाधिपती योगी फुलनाथ महाराज आमदार किसन कथोरे कळमनाथ महाराज सिडकोचे माजी अध्यक्ष प्रमोद हिंदूराव ठाणे जिल्हा परिषदेचे माजी, माजी उपाध्यक्ष सुभाष पवार मुरबाड वरिष्ठ पोलीस निरीक्षक प्रसाद पांढरे हमभाऊ दळवी मधुकर आप्पा घुडे पत्रकार बाळासाहेब भालेराव माजी नगराध्यक्ष शीतल तोंडलीकर संतोष चौधरी नगरसेवक हो विनोद नार्वेकर उद्योगपती पंढरीनाथ आलम यांनी जागतिक महासन्मान जीवन गौरव पुरस्कार देऊन सन्मान करण्यात आला तसेच या व्यासपीठावर टाकेश्वर मठाधिपती योगी फुलनाथ महाराज यांना राष्ट्रीय धर्मगुरुपदी नियुक्ती करण्यात आल्याचे घोषित करण्यात आले या कार्यक्रमाचे आयोजक हगोप काशी परिषद प्रभारी विश्वगुरु सन्मानित नामदेव महाराज हरड यांना आंतरराष्ट्रीय धर्माचार्य ही पदवी बहाल करण्यात आली तसेच संत व्यासपीठावर अयोध्या नगरीचे जगदगुरु परमहंस आचार्यजी महाराज यांनी भक्त भाविकांना मार्गदर्शन करताना सांगितले की जीवनामध्ये सर्वश्रेष्ठ कोण आहे तर आई विषयी आपल्या मनात प्रेम असणं ही काळाची गरज आहे तसेच श्रीरामाबद्दल ही चांगली माहिती व उपदेश केला ते म्हणाले हे विश्वसुखी मानतो व विश्वसुखी नांदो अशा प्रकारचं खूप चांगलं मार्गदर्शन जमलेल्या मुरबाड तालुक्यातील तसेच कल्याण तालुक्यातील सर्व सांप्रदायिक भक्त वृंदांना त्यांनी केले आनंद महाराज महाकाल धर्मपीठर यांचं शुभ आगमन झालेलं आहे व्यासपीठावर फक्त या सोहळ्यासाठी आलेले जे सी विराजमान व्यवस्था असं येते चन्द्रभामनसो जातशोः सूर्योऽजायत श्रोत्रा द्वायुष मुखादग्निरजायत भो दीपदेवरूपस्त्वं कर्मसाची हविव्रत यावत कर्म यत्कर्म तावत नावत् स्थिरो शुभम करो तो कल्याण सुख सुखसा सत्बुद्धि विनाशा भज्रो ते नमोस्तु ते ओम अग्निवर्जो ज्योतिवर्ज ज्योति सूर्य सूर्यो ज्योति वर्जो ज्योति सूर्य सूर्यो ज्योति स्वाह

श्री नामदेव जी को एक बहुत बड़ी जिम्मेवारी देश के सभी साधु संत धर्माचार्यों की ओर से प्रदान की जा रही है श्री नामदेव जी हमने देखा कि यहाँ महाराष्ट्र की जो पावन धरती ऋषियों मनुष्यों की है साधु संतों की है एक एक से बड़े सिद्ध संत महाराष्ट्र की धरा पर हुए लगातार नामदेव जी देश के कोने कोने में जो भी साधु संत हैं सब जगह जाते हैं सबका आशीर्वाद लेते हैं और सबको महाराष्ट्र में आने के लिए आमंत्रित करते हैं एक संगठन अभी चौदह लाख हिंदूवादी और सिखों का जो संगठन है देश में चौदह लाख रजिस्टर्ड संगठन के अध्यक्षों ने मिलकर के एक नए संगठन का निर्माण किया है सनातन धर्म की रक्षा के लिए बीच में जब बड़े बड़े संवैधानिक पदों पर बैठे हुए लोग सनातन धर्म को समाप्त करने के लिए चैलेंज करने लगे तो देश में जितने भी सनातन धर्म की रक्षा के लिए संगठन बने हैं चौदह लाख रजिस्टर्ड संगठन चौदह लाख रजिस्टर्ड संगठनों ने मिलकर के एक संगठन बनाया है जिसका नाम है विश्व हिंदू सिख महापरिषद विश्व तो संपूर्ण विश्व में जो सनातन धर्म की प्रचार के लिए और जो सनातन धर्म को मानने वाले हैं उनकी रक्षा के लिए जिसका सभी संतों की ओर से प्रस्ताव मेरे पास पहुंचा अंतरराष्ट्रीय अध्यक्ष बनने के लिए हमने संतों का आदेश मान करके स्वीकार किया मेरे ऊपर जिम्मेवारी आई कि आप इसमें एक ऐसे व्यक्ति का चयन करिए जो सनातन धर्म के प्रचार प्रसार के लिए समर्पित हो तो भगवान की प्रेरणा से हमें नामदेव जी का स्मरण हुआ आज नामदेव जी को विश्व हिंदू सिख महापरिषद का अंतरराष्ट्रीय उपाध्यक्ष मैं बना रहा हूं महाराष्ट्र से यहां से शुरुआत करके महाराष्ट्र के कोने कोने जो हमारे सनातन धर्म की परंपराएं हैं जो भारतीय संस्कृति है जो हमारे संस्कार हैं। उसका प्रचार प्रसार जगह जगह सत्संग कराना साधु संतों का आयोजन कराना क्योंकि धर्म रक्षा से ही राष्ट्र रक्षा हो सकती है और सभी सनातनी का परम दायित्व तो है हर सनातनी के ऊपर पूरे विश्व के कल्याण की जिम्मेवारी भगवान ने दिया है तभी तो हम जब कोई भी पूजा पाठ करते हैं तो कहते हैं विश्व का कल्याण हो मतलब संपूर्ण विश्व का कल्याण हम सनातनियों की जिम्मेवारी ईश्वर ने दिया है इसलिए हम चाहते हैं कि जितने भी मंचस्थ हैं धर्माचार्य थोड़ा खड़ा हो जाए और एक मिनट नामदेव जी को मैं चाहूंगा आप भी खड़े हो जाएं सारे साधु संत धर्माचार्य भी खड़े हो जाएं और और आचार्य लोग थोड़ा स्वस्ति वाचन कर देंगे बीच में आचार्य लोग स्वस्ति वाचन करेंगे ओम हरि ओम सत्य

सेवाच विर्यादितराहाै तुच्छातु सदो तिर्वसे महि देवहि तन्नयो सजमेन्द्रेवादिराजरन्तदो राम रासोपितरो भवन्ति मानो मदियारे

विजयानंद महाराज दशनाम आखाडा महंत अरुणनाथ महाराज नाशिक त्याचप्रमाणे या संत पीठावर हरिभक्ती परायण दत्तात्रय पवार या संत पीठावर विराजमान आहे या सर्व संत महंतांच विद्वत्या उजव्या बाजूला सर्व पुरुष मंडळीसाठी बसण्याची व्यवस्था केलेली आहे

अपनी बीया